थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। आपने इंसाफ की बात सुनी। आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम फरहान अहमद खान। और क्या करते हैं आप? मैं डेवलपमेंट वर्कर हूँ और मेरा काम रिलीफ एक्टिविटीज में। बार बार आपसे हम अपील कर रहे हैं, दोबारा करेंगे कि इन लोगों की मदद कीजिए। हम चलेंगे मुजफ्फरगढ़ की तरफ जिसको इवैक्यूएट कर दिया गया है। देखते हैं वहाँ पे अभी कितने लोग मौजूद हैं। हम मुजफ्फरगढ़ में पहुँच चुके हैं। हमें बड़ी वार्निंग दी गई कि आप यहाँ पर मत जाएं क्योंकि पूरा इलाका इवैक्यूएट कराया जा चुका है। जमशेद दस्ती जो कि इस इलाके के एमएनए है, उन्होंने भी प्राइम मिनिस्टर साहब से कहा कि मेरे इलाके को बड़ी बेदर्दी से इवैक्यूएट कराया गया है। ये देखिए यहाँ भी हम जब खड़े हुए हैं तो लोग इस वक्त भी इस इलाके को छोड़कर जाते हुए हमें नजर आ रहे हैं, मगर बिल्कुल खाली शहर नहीं है। ये एक एम्बुलेंस अभी यहाँ पर गई है। शहर में अभी भी हमें बहुत सी दुकानें खुली हुई नजर आ रही हैं, बहुत से लोग नजर आ रहे हैं। हम उनसे जाकर पूछेंगे कि क्या वजह है ये लोग अभी तक यहाँ पर क्यों मौजूद हैं जब उनको कहा गया था कि शहर इवैक्यूएट कराने। अस्सलाम वालेकुम। ये आप मुजफ्फरगढ़ में रहते हैं? जी जी। जब आपको हुकूमत ने कहा इलाका खाली करें तो क्यों नहीं किया? सुबह 5:10 पर जब ऐलान किया गया यहाँ पर SHO साहब ने, तो उस वक्त से पूरे इस वक्त आप जाकर चेक कर सकते हैं, खाने की अशिया नहीं मिल रही। आप तो याद करें इलाका खाली करने के 5 घंटे के अंदर मुल्तान रोड खाली हुआ है जो कि इतना गहमा गहमी से भर गया था कि निकलने के लिए जगह नहीं थी। एक KB बस जिसके ऊपर सवारी 60 बैठ सकती है, 180 सवारी गई है। पानी आ गया तो अल्लाह वारी सब। आप लोग सब यहीं रहेंगे? जो ये लोग मौजूद हैं हम इनसे भी पूछते हैं इनका क्या कहना है यहाँ पे। और भी बहुत सारे इनके साथ तो बच्चे भी मौजूद हैं। किसके बच्चे हैं? तो ये आपको पता है कि वार्निंग मिली है तो बच्चों को आपने क्यों नहीं कहे? वार्निंग क्या मिली है? ये कुछ भी नहीं है यहाँ पे। तो कितनी देर पहले वार्निंग मिली? सुबह 5 बजे मिली थी। तो आपने बच्चों को निकाला नहीं? ये बच्चे अपने यहीं फिरते रहे, रिक्शे पे भाग जाएंगे फिर जब पानी आएगा तब भागेंगे इंशाल्लाह। पहले भी तो फ्लड है ना आर्मी, अब वो इतने कोई भी नहीं भेज रहे हैं, किसी किस्म का कोई इनका इंतजाम नहीं है। वहाँ से जनाब बंद 2 जगह से टूटा हुआ है। तो वो क्या कह रहे हैं? बस खाली कर दो। हाँ खाली कर दो। इंसाफ के साथ भी एक बच्चा है छोटा सा। ये कितना बड़ा है बच्चा? ये 9 माह का। तो इसको आप लोग निकाले ना, आप जब पता है पानी। अब क्या करें जब जो कोई हो रहा ही नहीं काम तो क्या करें। सुबह 4 बजे का ऐलान कर दिया, 4 बजे को कन्वेंस नहीं थी। उसके बाद इतना रास्ता 5 घंटे चनाब बंद रहा, वापसी आए बच्चे, तो क्या करें आप दोबारा। अब लोग अपनी मदद आपके तहत जनाब ना वो कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। यहाँ पे डोड हो के मर गए। गवर्नमेंट का कोई बंदा नहीं आया, कोई MP नहीं आया, कोई MNA नहीं आया यहाँ पे। तो जमशेद दस्ती साहब किधर हैं? वो अभी प्राइम मिनिस्टर के साथ साहब बस चला रहे हैं बस। यहाँ पे यहाँ कोई पुरसाने हाल नहीं है। यहाँ लोग मर गए डोडो के। और चुनाव पुल के ऊपर जितना रश था जनाब ना, जिस तरीके से लोग गर्मी के अंदर जब जलीलो खार हुए हैं, उसका तस्वुर नहीं किया जा सकता। अगर पानी आ गया तो उन्होंने अपनी चीजों को बचाना है और वो बचाने वाला कोई भी नहीं है। एक और दुकान खुली हुई नजर आ रही है। इन साहब से भी पूछते हैं कि यहाँ पे क्यों मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। वार्निंग मिल गई हुकूमत की? जी। तो खाली क्यों नहीं किया शहर? शहर तो हमने खाली कर दिया, ये सुबह से हम खाली कर रहे हैं, चीजें समेट रहे हैं। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। तो अब कहाँ जाएंगे? अब हमने सिर्फ यहीं रहना, सब बंद करके। हाँ जी बिल्कुल। साहब ने अपनी चीजें सब समेटना शुरू कर दी हैं, बंद करें और जाने का इनका प्रोग्राम है कि कहीं जाएं। देखते हैं आगे और लोगों के क्या हालात हैं यहाँ पर। पूरा मोहल्ला खाली है, मगर हम चेक करेंगे कि यहाँ पर कोई मौजूद है कि नहीं। मुजफ्फरगढ़ के एक मोहल्ले में हम सब मौजूद है। नाम क्या है इस मोहल्ले का? मोहल्ला कुम्हारों वाला। मोहल्ला कुम्हारों वाला। यहाँ पूछे यहाँ पे कोई है साहब? अंदर कोई है? ऊपर है लेकिन वो अंदर कोई है? पता करें कोई है तो मैं चली जाऊँ ऊपर। किसका घर है ये? हमारा घर है। कौन रहता है यहाँ? जमील शेख। तो आप लोग की खाली क्यों नहीं किया घर? वो कर रहे हैं खाली ऊपर। अभी पैकिंग हो रही है, हम अंदर आ जाए। अंदर आके उन साहब से पूछते हैं। वो सर कैमरा बेजबान है, वो मेरे साथ ही है। आप चलें पहले। हम इस घर में इजाजत लेके आए, उन साहब से पूछेंगे कि यहाँ पे लोगों की क्या मुश्किलात है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप लोग खाली कर रहे हैं घर के रुकेंगे? नहीं नहीं, हम कोई खाली नहीं कर रहे हैं। हमें तो बिल्कुल भी ये उम्मीद नहीं है कि यहाँ शहर के अंदर पानी आ जाए। शहर तो आधे से ज्यादा खाली हो। वो तो लोगों की अपनी मर्जी की बात है ना। अब सब लोग अगर किसी के कहने पे चले जाते हैं तो उससे क्या फर्क पड़ता है। तो अगर पानी आ गया फिर क्या करें? नहीं आएगा इंशाल्लाह। शहर में बिल्कुल भी नहीं आएगा। अभी मामूल के मुताबिक दरिया बह रहा है। आप ये देखें कि महमूद मिल से भी परे पानी है और इन लोगों ने सब पूरा शहर खाली करा के और जनाब लोग अपने अपने हैं। अभी कितने लोग हैं आपके घर में? हमारे अल्हम्दुलिल्लाह
तकरीबन पूरी फैमिली यहीं पर अपने घर में। घर में चले, अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह नहीं आएगा पानी आपके घर में, अल्लाह खैर करे। अल्लाह तमाम को जो है ना महफूज रखे, अल्लाह ताला हर मुसीबत से बचाए। आमीन सुमा आमीन। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर, आपने अपने हमें घर में आने दिया, आपने साहब की बात सुनी, वो कह रहे हैं कि यहाँ पे इंशाल्लाह पानी नहीं आएगा, हमारी भी यही दुआ है कि यहाँ पानी ना आए। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू। कितने सब चले गए यहाँ से? कौन से? आपके घर वाले सब चले गए यहाँ से। ये आप बहादुर लोग यहाँ पे मौजूद है, नाज़रीन देख लें, पानी आने की वार्निंग दे दी गई है मगर इनकी फैमिलीज को उन्होंने निकाल दिया। ये खुद यहाँ पे मौजूद हैं ताकि अपने घर की हिफाजत कर सकें। पाकिस्तान के बहादुर लोगों को हम आज आपसे मिलवा रहे हैं। ये भी सब खाली है, मेरी आवाज गूंज रही है यहाँ पर, इतनी यहाँ पे वीरानी है। और ये पीछे मस्जिद है, उसको भी ताला लगा दिया गया है। अल्लाह मियां का घर है, वो भी बंद हो चुकी है। तमाम लोगों को वार्निंग दी गई सुबह 4 बजे के इस इलाके को खाली कर दें। आपने देख लिया इस वक्त एकदम उन लोगों की जिंदगियां ही बिल्कुल बदल कर रह गई हैं। यही हालात है इस वक्त। हम मौजूद है मुजफ्फरगढ़ में, जिसके बारे में कहा गया कि वार्निंग है कि इलाके को खाली कर दिया जाए। मुल्तान के कुछ लोग मुल्तान चले गए, कुछ अपने घरों में चले गए। किस तरीके से जिंदगी बदल गई, यही आपको हम दिखाना चाह रहे थे। आज के स्पेशल प्रोग्राम में मुल्तान हम आए और मुल्तान के बाद हम बाहर निकल आए ताकि हम आस पास के इलाकों के हालात आपको दिखा सकें, समझा सकें। लोगों के हालात देखकर आपने क्या सोचा हमें जरूर बताइएगा ऑन ICICNBCPakistan.com। इस वक्त पाकिस्तान के हर शहर में मुसीबत है, इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में परेशानी है। ये हमारे पाकिस्तानी हैं। अगस्त का महीना है, ये वही महीना है जब हमें अपना मुल्क मिला था। इस महीने का तकद्दुस है कि हम इनकी तकलीफ को समझें और उसके लिए कुछ बदल करने के लिए, उसके लिए कुछ बेहतरी करने के लिए कुछ ना कुछ जरूर करें। अपने घर से करें, अपनी जेब से करें, हुकूमत को मत देखें। और अगर ये नहीं कर सकते तो प्लीज दुआ जरूर कीजिए। फरीहा इदरीस को, मेरी टीम को इजाजत दीजिए। कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।